नमस्कार दोस्तों, हम आपको दिखाते हैं आज नया अजूबा खेल। कैसे फिश पकड़ता है। फिश पकड़ने के लिए जाल बिछाने जा रहा है राजा कुमार। अब ये देखिए, ये है राजा कुमार। इसका भी एक यूट्यूब चैनल है राजा निषाद करके। अभी देखिए जाल कैसे बिछाएगा। देखिए ये भी जाल टंगा हुआ है। ये नाइट को पकड़ने के लिए है, लेकिन नाइट में हम वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते। अभी संध्या का समय है, इसलिए हम वीडियो रिकॉर्डिंग कर पा रहे हैं। देखिए आगे जा रहा है। देखिए अब खूंटा में बांधेगा। खूंटा में बांधा जाएगा नहीं, पब्लिक नहीं बांधा जाएगा, नहीं बांधा जाएगा भाई, हमको नहीं मालूम है। हम आज ही आए हैं साइट पर से बेंगलोर से। वीडियो फास्ट करेंगे ना इतना, इसलिए इसमें ना बोले। कैसे आराम से डाला जाता है, नहीं तो पूरा उलझन हो जाएगा तो सारा खराब हो जाएगा। एक ही जगह रह फट तुरंत गिरा देगा उसमें वीडियो में ना। राजा कुमार का 25 साल की उम्र है, 20 साल का तजुर्बा है जाल बिछाने का। मच्छी पर आई राजा, यही मुरट्ठा वाले है। देखिए दो और रखा है, एक थैला में है, एक बाहर है, 3 मला के नदी रही है कर हैं। देखिए हो गया ना गड़बड़, आपको बताए थे ना मला है कि ना, थोड़ा भी मिस्टेक हुआ कि बस फिर हो जाता है। बल धकेल रही है। आराम से खेबी रे।